चोरी करुवा शुआर एमिति काम विश्वास करहब नहीं। रिपोर्टर इयरफोन ने उड़ीगला शुआ। न्यूज रिपोर्टिंग करने सहज काम नुह एक आपण निश्चय जानिथिबे, कारण लोकों रिएक्शन नहीं तांको सह मिलीमिशी तांको खबर को प्रकाशित करने खूब परिश्रम करने को पड़ी था रिपोर्टर मानक। बेले बेले एमिति मध्य देखा जाए जे रोड उपर रिपोर्टिंग करुवा समय लोके तांको हैरान करने को चेष्टा करिथांती बा बारंबार कैमरा आग को आसी रिपोर्टर को बाधा देइथांती। तेबे आज्ञा एही सूची रे वर्तमान गोटी पक्षी जोड़ी होई जेछि। आज्ञा हाँ एमिति कहिबार कारण हला जे गोटी शुआ रिपोर्टर को बाधा दे तांको एंकरिंग पैड बा एंकरिंग इयरफोन को धरी उड़ी जाइछि। एमिति एक वीडियो वर्तमान भाइराल हेबारे लागिछि सोशल मीडिया रे, जहा को यूजर बेस पसंद करूछंती। नजर पकांतु वायरल वीडियो पर। Evidentemente la sensación con la que está generándose este tipo de cosas acá ha complicado un poco la seguridad del sector y también de lo que hoy en día se puede considerar। तेबे वीडियो रे आपण देखि पारुथिबे जे रिपोर्टर जनक चोरी केस को नहीं एक बयान रखुवा बेले शुआ आसी तांको रिपोर्टिंग पई व्यवहार करा जाउथबा इयरफोन को चोरी करी बा धरी उड़ी जाइछि। एही वीडियो को गुरप्रीत साइनी नामक वेरीफाइड ट्विटर यूजर शेयर करी कैप्शन रे लिखिले जे चिली रे रिपोर्टर जणे बढ़ुथबा चोरी मामला रे वीडियो बयान निजर रखुथिले, किंतु शुआ आसी तांको देहरे बसी तांको इयरफोन चोरी करी नहीं गला। तेबे एही वीडियो को 1,80,000 अधिक लोक देखि सारथिबा बेले वीडियो को 118 जण लाइक करि सारछंती। जणे यूजर कमेंट करी लिखिले जे मनीष तो मनीष एठी शुआ भी चोरी करिलानी। आउ जणे यूजर कमेंट करी लिखिले गली गली में शोर है, इस इलाका में तोता भी चोर है। तेबे एही वीडियो ऊपर आपनकर मत कोन रहिछि कमेंट करी निश्चय जणाइबे। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज अड्डा ओडिशा।